ଆଜି ଆଜି ପଳେଇ ଆସିକି ବିଛୁପାଲି ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ ପୁରା ନୂଆ ଯେଉଁଟାକି ଆମ ଖୋର୍ଦ୍ଧାରୁ ବଲାଙ୍ଗୀର ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ କଡ଼େ କହୁଛୁ ବା ରାସ୍ତା ଏଇଟା ହେଉଛି ବିଛୁପାଲି ନୂଆ ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଏବଂ ପୁରା ଟ୍ରେନ୍ ଲାଗିଯାଇଛି ଏଇଟା ଖାଇ ଥୁଆ ହେଇଛି ଅଟୋମେଟିକ୍ ଇଞ୍ଜିନ୍ ଆମର ଆସିଯିବ ଲାଗିବ ନୂଆ କାମ କାମ चाहिए हवा लगी पूरा बस्ट का पूरा ये नंबर पूरा देखो सारे पूरा पूरा लाल कलर सिग्नल दिया है तो आगे जाकि देखा केमिटी है सीधा हूँ आम खोर्धा रोड खोर्धा रोड रास्ता सीधा सारा आम कम चली यहाँ हूँ सोनपुर टू पूरा सोनपुर टू बलांगीर चली ट्रेन आ सोनपुर खोर्धा कम चली इनू डेली सोनपुर बलांगीर सुपरफास्ट एक्सप्रेस डेली 3 ट्रेन जाऊँगी और सोनपुर पुलिस सुपरफास्ट एक्सप्रेस जेनटा कि आमर राति 7:30 बजे बाहर शुक्रवार को शुक्रवार राति 7:30 बजे ट्रेन बाहर पूरी पहुँचुची कारण सकाଳେ पहुँचे नूची 6टा 59 टाइम किंतु आउ डेरी भी होची आउट होची सोनपुर भुवनेश्वर सुपर एक्सप्रेस डेली चार्ज करुची बहुत बढ़िया लगे पूरा देखने पारे एक सुंदर दृश्य एटा हूँ सीधा जीवानी तो आगे देखा इनका बसवा जगह आप केन्दा रही वीडियो की सब्सक्राइब और चैनल और शेयर करूँ आपण सांग साथी संग बहुत पूरा मेला एका ट्रेन के दबा के लगी अच्छी या दिन जुड़े रास्ता अच्छी 1 प्लेटफॉर्म अच्छी खाली सारा सिंगा लगी एक दृश्य पर सुंदर पर बिछुपाली रेलवे स्टेशन पूरा देखो पूरा केन्दा दिशुची ट्रेन भी गुटे भी नहीं जरा पीवा पानी पूरा से ना अच्छी जमन दाना से बस एक क्या हो पूरा देखो दृश्य पूरा केन्दा दिशुची मजा कि गछ पर बहुत सुंदर पानी कैप अच्छी देखा ना सावधान उच्च शक्ति विशिष्ट विद्युत रेस्टोरेंट लाइन गुड़िक विद्युत चिक्न हो सब साधारण को चक्का बनी जाए देखिए एका पढ़ीदेवी के पढ़ी चलो आगे देखा
कैब भी पूरा बंद अच्छी था ये गुके कैब अच्छे पानी भरू गुके कैब अच्छे चल आगे देखा चलो आगे जा रास्ता पूरा मैं अधा भिडियो बनई क्या ऐसे अधा पूरा के मुझे आके आसगनी न इका लास्ट कौन कर बहुत सुंदर दिशुए आप मैंने बिछुपाई देव श्रेष्ठ बसपा चाहते बिछुपाई पड़े आसबे और झाट बा आके हो जाए सीधा आम झाट बा आम सीधा अच्छे बिछुपाई पड़े बरंगे आसब बरंगे स्टेशन बिछुपाई लास्ट मुझे पड़े आसी देख এটা লেখা দরবারে সম্বলপুর বেঙ্গালুরু সম্বলপুর से सीधा एक दबाव के लगी अच्छी सदा रखा है तुम भिडियो केना लगा कमेंट जनाबे सब्सक्राइब एंड लाइक करेंगे इका पार्ट 2 मो भिडियो ये आप कमेंट जनाबे केमन के लगा भिडियो